अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से यही दुआ है जो आजकल जो इस वक्त टाइम चल रहा है और जो इस तरह के हालात इस वक्त चल रहे हैं, अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे और हर तरह के फितनों से, बीमारियों से महफूज रखे। और आज मैं आपके साथ बड़ी ज़बरदस्त सी कफ रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। ये बच्चों के लिए भी है, बड़े भी पी सकते हैं। 2 कप मैंने मिल्क लिया था और इसमें 1/4 टीस्पून हल्दी और 2 पिंच मैंने इसमें सॉल्ट ऐड किया है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव और मेरी आज़मूदा रेमेडी है, क्योंकि लास्ट टाइम ऐसा हुआ था कुछ महीनों पहले, 2-3 मंथ पहले मेरा बेटा बीमार हो गया था और उसकी खांसी ख़त्म नहीं हो रही थी। इतनी मेडिसिन ली, इसको एंटीबायोटिक्स वगैरह सब कुछ, लेकिन सीने पे इसके जो जकड़न थी और इतना रेशा था वो जाने का नाम नहीं ले रहा था। फिर मैंने नेट पे ऐसे सर्च किया तो मुझे ये रेमेडी मिली, मैंने इसको ट्राई किया और मैंने ये अपने बेटे को बस 3 दिन दिया था, दिन में 1 बार। तो अल्लाह का शुक्र है, उसका वो जो जकड़न थी सीने की वो सारी ख़त्म हो गई थी और बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल मेरा बेटा ठीक हो गया था। तो अभी फिर मौसम चेंज हो रहा है कुछ, उसकी वजह से बस तबीयत ऐसी ही हो रही है, मेरी भी बेटे की भी नज़ला खांसी वगैरह चल रहा है। तो मैंने कहा चले यही बना लेती हूँ, इससे पहले भी फ़ायदा हुआ था तो साथ ही आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ। तो ये बड़ा ज़बरदस्त टोटका है, आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। और इसके साथ साथ बस मैं यही कहूँगी कि आजकल जो हालात चल रहे हैं, कोरोना का जो खौफ फैला हुआ है हर तरफ, अल्लाह ताला बस सबको महफूज रखे। और मुझे बहुत हैरत हो रही है, इतना हुकूमती सतह पे इतने इक़दामात हो रहे हैं पूरी दुनिया में, कि चलें किसी एक जगह पे हो नहीं, पूरी दुनिया में एक जैसे हालात हैं। मस्जिदें तक बंद हो गई हैं। बस अल्लाह रहम करे। ये क्या है, कोई फितना है, प्रोपेगेंडा है, क्या चीज़ है ये? और देखिए इसमें दूध में आ गया था बॉयल और मैंने तकरीबन 1.5 टेबल स्पून मैंने गुड़ रखा हुआ था, इसको कूट लिया था। ये ब्लैक वाला गुड़ अगर हो तो ज़्यादा अच्छा है, देसी गुड़। और अब मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया और फिर गुड़ इसमें ऐड किया है, क्योंकि आपको पता है दूध बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि गुड़ डालने से तो दूध फट जाता है। इसलिए जब वो मेरा पक गया था, हल्दी और डाल के दूध को पका लिया था मैंने, तब मैंने उसमें गुड़ ऐड किया है। अब इसको मिक्स करके अच्छे से और इसको स्ट्रेन करके, अगर बच्चे फीडर पीते हैं तो ज़्यादा आसान है फीडर में देना। तो ये बड़ी ज़बरदस्त रेमेडी है। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हम सबको भी अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।